हेलो पाकिस्तान, आजाद डिजिटल से मैं हूं आपके साथ जाहिर महमूद। नाज़रीन, आप खबरों में काफी दिनों से देख रहे होंगे कि इंडिया की हुकूमत ने, खास तौर पर मोदी सरकार ने अपना जो दिफाई बजट है वो $100 बिलियन से बढ़ा दिया है और वो पूरी दुनिया में दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रहे हैं और इस पर बेतहाशा पैसा बहा रहे हैं। मगर आज एक बहुत ही ज्यादा खौफनाक और अफसोसनाक खबर जो है वो सामने आई है। इंडिया के मशहूर टीवी चैनल NDTV ने आज एक रिपोर्ट पेश की है जिसमें एक 65 साल बुजुर्ग किसान अपनी बीवी के साथ खुद अपने खेतों में हल चला रहा है। उसकी सेहत खराब है और उसकी शक्ल देखकर भी अंदाजा हो रहा है कि वो बहुत ही लाचारी और मजबूरी में खुद हल चलाने पे मजबूर है। वो इस काबिल भी नहीं है, इतनी गुर्बत है कि वो ट्रैक्टर तक अफोर्ड नहीं कर सकता और एटलीस्ट कोई बैल वगैरह भी अफोर्ड नहीं कर सकता कि जिससे वो अपनी खेती बाड़ी के लिए हल चला सके। इस वीडियो को बुनियाद बनाकर NDTV ने एक रिपोर्ट पेश की कि मोदी साहब की जो पॉलिसियां हैं उनकी वजह से किसान बहुत ही ज्यादा लाचारी का शिकार हैं, गुर्बत का शिकार है। और अब तो ये रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं कि महाराष्ट्र में पिछले सालों से किसानों की खुदकुशी करने की जो शरह है उसमें होशरुबा इजाफा हो चुका है। सिर्फ 2023 में महाराष्ट्र में 2800 से ज्यादा किसानों ने खुदकुशी कर ली, जबकि 2024 में 2500 से ज्यादा किसानों ने खुदकुशी की और सिर्फ 2025 के पहले 3 महीनों में 750 से ज्यादा किसानों ने अपने हालात से तंग आकर खुदकुशी कर ली। 2016 में मोदी सरकार ने कहा था कि वो 2022 तक किसानों की आमदनी दुगनी करने के लिए इस्लाहात लाएंगे और अपनी तमाम तर कोशिशें करेंगे कि किसानों को फैसिलिटेट किया जा सके। मगर वेरी अनफॉर्चुनेटली मोदी सरकार की जो तवक्कुआत थी या मोदी सरकार के जो हरकत थी उसकी वजह से जो किसान जो इंडिया के हैं वो बेहाल हो गए और उनका बुरा हाल हो गया। 2022 तक किसानों की आमदन दुगनी होने का ख्वाब पूरा ना हो सका। नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस के मुताबिक 2015-16 में किसानों की सालाना आमदन 96,703 इंडियन रुपए थी और 2022 में इस आमदन को दुगना करने के लिए इंडिया को 10.4% सालाना तरक्की की या शरह नमू की जरूरत थी। मगर ये 10.4% जो सालाना शरह नमू का जो टारगेट था वो अचीव ना हो सका और सिर्फ 3.8% तक शरह नमू रही, जिसकी वजह से किसानों के हालात मजीद खराब होना शुरू हो गए और वो कर्जों के तले दब गए। 2022 तक किसानों की आमदन दुगनी होने का ख्वाब तो ख्वाब ही रहा। किसानों को कुछ सहूलियात मिलती वो तो दरकिनार, मगर 2022 तक 52.4% किसान घराने 1,04,000 रुपए औसतन कर्ज का शिकार हो गए। किसानों को अपने खेतों में हल चलाने के लिए या दीगर जरिए आलात को इस्तेमाल करने के लिए डीजल की बेहद जरूरत होती है। मगर दूसरी तरफ अगर आप देखें कि मोदी हुकूमत में डीजल की कीमतों में 61% इजाफा देखने में मिला है। 2014 में फी लीटर डीजल की कीमत 55 रुपए थी जो अब तक आते आते 89.62 रुपीज तक बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से किसानों को बहुत सारे जरिए आलात या हल चलाने के लिए अपने खेती बाड़ी से रिलेटेड जितने भी मामलात हैं उनको चलाने के लिए शदीद तरीन मुश्किलात का सामना है। वहीं उनको कर्जे का भी सामना है, उनकी आमदन भी दुगनी नहीं हो रही और फिर महाराष्ट्र में किसानों की खुदकुशियां रिपोर्ट होना शुरू हो गई। और आज NDTV ने जो एक रिपोर्ट चलाई है जिसमें महाराष्ट्र के एक बुजुर्ग किसान 65 ईयर्स ओल्ड किसान अपनी वाइफ के साथ अपने कंधों पे हल रख के अपने खेतों में हल चला रहे हैं, जिससे ये अंदाजा होता है कि भारत में किस कदर गुर्बत है और वहां के किसान किस कदर बेहाल हो चुके हैं और उनका कोई पुरसाने हाल नहीं। मगर मोदी सरकार को अपनी फाशिस्ट गवर्नमेंट चलाने के लिए और पूरी दुनिया में टेरर फाइनेंस करने के लिए और अपने मजमूम मकासद हासिल करने के लिए पैसे खर्च करने से फुर्सत नहीं मिल रही।